देश के बाकी राज्यों की खबरें देखिए राष्ट्र टॉप 10 में। मध्य प्रदेश की छिंदवाड़ा में कफ सिरप से एक और बच्चे की गई जान। 26 सितंबर को नागपुर के अस्पताल में भर्ती बच्ची ने तोड़ा दम। अब तक 15 मासूमों की गई जान। मध्य प्रदेश सरकार की जांच में 2 और कंपनियों के कफ सिरप जहरीले निकले। गुजरात में बने 2 कफ सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा तय मानक से ज्यादा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप से बच्चों की मौत पर पंजाब सरकार अलर्ट पर। पंजाब में जानलेवा कफ सिरप कोल्ड ड्रिफ्ट को बैन करने का आदेश। दिल्ली के ईस्ट ऑफ कैलाश में देर रात हुआ एनकाउंटर। 50,000 का इनामी बदमाश भीम जोरा ढेर हत्या और लूट की कई वारदातों में था वांटेड। दिल्ली के पंजाबी बाग से 20 लाख के सोना और चोरी के वारदात में 10 लाख रुपए के साथ 4 आरोपी हुए गिरफ्तार। गोवा के कैसीनो में गैम्बलिंग के शौक के चलते करते थे लूट और चोरी। दिल्ली में बंगाल भवन के बाहर बीजेपी का प्रोटेस्ट। बंगाल में बीजेपी सांसद और विधायक पर हुए हमले का विरोध। सीएम ममता बनर्जी के खिलाफ नारेबाजी। राजस्थान के कुचामन में फिरौती की धमकी मिलने के बाद बिजनेसमैन की गोली मारकर हत्या। रोहित गोदारा गैंग के गुर्गों ने ली हत्या की जिम्मेदारी। ओडिशा के ब्रह्मपुर में बीजेपी नेता पितवास पंडा की हत्या। अज्ञात हमलावरों ने गोली मारकर मौत के घाट उतारा। इलाके में हड़कंप। राजस्थान के झालावाड़ में प्रशासन की बड़ी कार्रवाई। श्रीनाथ जी मंदिर की 28 बीघा कीमती जमीन अतिक्रमण मुक्त की गई। हरियाणा के रोहतक में बंदरों का आतंक। घर के अंदर घुसकर बंदरों के झुंड ने किया बच्ची पर हमला।